अस्सलामुअलैकुम मेरे देखने वालों को सब अस्सलामुअलैकुम सबको। उम्मीद करता हूँ मेरे दोस्तों आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, जैसा कि मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज मैं आपको दिखाता हूँ प्लम्बर का काम और इलेक्ट्रिशियन का काम जो छत के अंदर किया जाता है। आज हवा बहुत तेज़ है, बहुत तेज़ हवा है, लेकिन हवा की वजह से हम जा रहे हैं जल्दी। ये बाथरूम है, बाथरूम के अंदर ये पाइप छत के अंदर से गुजरता है बाथरूम। स्टील का काम बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। इसके बाद इसके अंदर फोम आएगा, सब अंदर फोम आएगा और बाद में ये ऑटोमेटिक पड़ा हुआ है, इधर देखिए इसके ऊपर डालेगा, फिर बाद में डालेगा। आज हवा काफ़ी तेज़ है चल रही, और ये देखिए ये सारा पाइप इलेक्ट्रिशियन का है और ये लाइटिंग के लिए इस रूम में 3 लाइट आएगा, एक वो उधर है, एक इधर, एक उधर। हर रूम में ऐसा ही है, जैसा कि नक्शे में किसी रूम में 3 आए, किसी रूम में 4, लेकिन इधर सब रूम मालूम नहीं, लेकिन इधर हर रूम में 3 लाइट आ रहा है। देखें वो भी रूम है, उसमें 3 लाइट आ रहा है। और ये देखें ये दूसरी बिल्डिंग है, लेकिन एक साथ बिल्डिंग है दोनों। ये दूसरी बिल्डिंग का बाथरूम है। ये हमने सीढ़ी बांध दी है, सीढ़ी हमने बांध दी है ये वाली। ये ऊपर इसका स्टील निकल चुका है, इसके नीचे फोम आएगा तो उसके बाद इस स्टील को डाउन कर देगा हम। देखिए बीम के अंदर से जा रहा है पाइप सब। मेन जो डीपी है इधर जाएगी नीचे, देखिए ये सब पाइप जा रहा है नीचे इसके अंदर, तबू के अंदर से निकाल के सब इसके अंदर जा रहा है। हर रूम में ऐसे सीन चल रहा है, 3 लाइटें चल रहा है। इस रूम में मुमकिन ज़्यादा है लाइट चल रहा है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है देशी भाई? ठीक है, तुम्हारा यूट्यूब पे लाइव वीडियो चल रहा है। ये देखिए ये मुमकिन बारिश के पानी के लिए ये पाइप निकाला गया है, ये दीवार के अंदर से नीचे जाएगा। छत से ज़्यादा स्टील हो गया। ओके, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो मेरी अच्छी लगी होगी। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अस्सलाम वालेकुम।